तो व्यूअर्स आप लोग देख सकते हैं ये एक चिड़िया है, ठीक है, जिसको बंगाली में बुलबुली चिड़िया बोलते हैं। बहुत ही खूबसूरत होता है, ठीक है। बंगाल का पंछी है, तो वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश में बहुत मिलता है। बुलबुली चिड़िया है, ये समर के टाइम में ही ये ब्रीड करता है। आप लोगों को मैंने पिछली बार भी एक वीडियो दिखाया था जिसमें मैंने पहले अंडा दिखाया था और उसका पहले उसका 3 बच्चा दिखाया था। तो ये कि दूसरे एक पंछी है जिसने एक दूसरा नेस्ट किया है और इसने अंडा भी दिया है। तो ये है कि फीमेल है, आप देख सकते हैं। तो ये जो पंछी है बुलबुली पंछी बोलते हैं इसको, ये समर के टाइम में ये ब्रीड करता है, दूसरे सीजन का तो पता नहीं है। बहुत ही खूबसूरत होता है ये। तो इसका नेस्टिंग दिखाते हैं और बेबी ये अंडा जो है कि आप लोगों को दिखाते हैं। तो व्यूअर्स आप लोग देख सकते हैं कि इसका नेस्ट है, ठीक है, और इसका अंडा भी अंदर है। तो कई व्यूअर्स आप लोग देख सकते हैं ये है किसका अंडा है, देखा कलर वगैरह आप देख सकते हैं, एकदम वाइट नहीं है, ठीक है, दूसरा कलर का है ये, ठीक है। इसमें कुछ रेड रेड धब्बा है। तो चलिए रख देते हैं अंडे को, वरना बहुत सी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ऐसा करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा मेरे दोस्तों के साथ। और ऐसे ही मैं डेली बेसिस पे वीडियो लेके आऊँगा, एंटिक वीडियो, ठीक है, जो एनिमल और एंटिक बर्ड्स के बारे में होगी, ऑस्ट्रेलियन बर्ड्स के भी होगी, फिश के बारे में भी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहिए मेरे चैनल पेट्स एम्पायर। जय हिंद, वंदे मातरम।